Passengers are requested to stay away from the edge of the platform and do not cross the rail. यात्री कृपा करिए ध्यान रखो प्लेटफॉर्म क्रमांक 1 सेवा गाड़ी बदल रही है। आपके प्लेटफॉर्म विद्यार्थी दूर खड़े हो अथवा रेल लाइन ओवरब्रिज नहीं। यात्री कृपया ध्यान दें प्लेटफॉर्म क्रमांक 1 गाड़ी पास हो रही है। अक्सर यात्रियों से अनुरोध है कि प्लेटफॉर्म के किनारे से दूर खड़े रहें एवं रेल लाइन पार न करें। May I have your attention please? A fast train will be passed from platform number 1. Passengers are requested to stay away from the edge of the platform and do not cross the rail. थोड़ा है ना अंदर से दोबारा गाड़ी संख्या 1900 हरिद्वार से चलकर बोरीवली बिहार से वादा टर्मिनस हो जाने वाली है। धन्यवाद। कृपया ध्यान दीजिए गाड़ी संख्या 1